नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल टारगेट फॉर एसएससी में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत बड़ी अपडेट देने वाला हूं रेलवे ग्रुप डी को लेकर। तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा। अगर स्किप करेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। जैसा कि आपने ये थंबनेल देखकर समझ गया होगा कि ये एग्जाम से संबंधित आपको सूचना मिलने वाली है, तो मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊँगा। इससे पहले आपसे छोटा सा निवेदन है कि चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिएगा, जिससे मैं जो वीडियो लाऊंगा उसकी सूचना आप तक पहुंच जाएगी। चलिए लेकर चलते हैं आपको न्यूज़ पर और आपको दिखाते हैं। तो आ गए हम इसके न्यूज़ पर। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है आरआरबी एडमिट कार्ड, ग्रुप डी की 29 अक्टूबर की परीक्षा के एडमिट कार्ड जारी। 29 अक्टूबर की जितनी भी परीक्षाएं ग्रुप डी के जितने लोगों का था उनका एडमिट कार्ड जारी हो चुका है। और आपको इसे कैसे डाउनलोड करना हो मैं आपको एकदम स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, तो आप वीडियो को स्किप मत करिएगा। स्किप करेंगे तो समझ में नहीं आएगा। चलिए आप नीचे दिखाते हैं आपको। नई दिल्ली, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड आरआरबी ने 29 अक्टूबर को होने वाली ग्रुप डी परीक्षा का एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड सभी आरआरबी वेबसाइट पर जारी हो गया है। उम्मीदवार अपने रीजन की आरआरबी वेबसाइट पर जाकर अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। रेलवे ने 20 अक्टूबर को 29 अक्टूबर से होने वाली परीक्षा का शेड्यूल जारी किया था। जिन उम्मीदवारों की परीक्षा 29 अक्टूबर से 17 दिसंबर तक है, वे अपना परीक्षा तिथि, केंद्र और शिफ्ट डिटेल आसानी से चेक कर सकते हैं। उम्मीदवार नीचे दिए गए स्टेप से अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आपको बताते हैं कैसे आपको डाउनलोड करना है। ये है आरआरबी एडमिट कार्ड, आपको कैसे डाउनलोड करना है, इस तरह से आपको डाउनलोड करना है। ये स्टेप 1 में क्या कह रहा है कि 29 अक्टूबर की परीक्षा का एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपने रीजन की आरआरबी वेबसाइट पर जाना होगा। फिर स्टेप 2 में क्या करना है, आपको होम पेज पर दिए गए CN इतना और 02/2018 क्लिक हियर टू डाउनलोड ई कॉल लेटर एग्जाम सिटी डेट एडवाइस एंड SC/ST ट्रेवल अथॉरिटी लिंक पर क्लिक करना होगा। फिर स्टेप 3 में क्या होगा कि अब अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और जन्मतिथि डालकर आपको लॉगिन करना होगा। अब चौथे में आपको क्या होगा, जब आप अपना रजिस्ट्रेशन और जन्मतिथि डालेंगे उसके बाद से आपका एडमिट कार्ड आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा। उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसे आप प्रिंट करके निकाल लीजिएगा। तो ये था रेलवे ग्रुप डी के एग्जाम से संबंधित आप न्यूज़। तो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, और ऐसे मैं 2 से 3 वीडियो डेली लेकर आता रहता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले दिन एक नए वीडियो के साथ।